ऑडियंस को वीडियो के साथ कनेक्ट रखने के लिए साउंड इफेक्ट कितना अहम भूमिका निभाता है ये आप जानते ही होंगे। आजकल हर क्रिएटर अपने वीडियो में साउंड इफेक्ट का यूज कर रहा है। क्या आपका भी वीडियो साउंड इफेक्ट के कारण अधूरा रह जाता है? तो चलिए आज हम इस वीडियो में उसी साउंड इफेक्ट को कॉपीराइट फ्री डाउनलोड करने के तरीके देखते हैं। तो उसे डाउनलोड करने के लिए चलते हैं मोबाइल स्क्रीन पर। साउंड इफेक्ट को कॉपीराइट फ्री डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले हम किसी एक ब्राउज़र को ओपन कर लेंगे और उस पर YouTube स्टूडियो डेस्कटॉप लिखकर सर्च करेंगे। YouTube स्टूडियो डेस्कटॉप लिखकर जैसे ही सर्च करेंगे तो हमें एक साइन इन गूगल अकाउंट का ऑप्शन आएगा, इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करते ही हमारा गूगल जो YouTube चैनल होगा वह स्टूडियो डेस्कटॉप मोड में ओपन हो जाएगा। हाँ, कुछ ऐसे क्रिएटर होते हैं जो बोलते हैं कि हमारा YouTube स्टूडियो डेस्कटॉप मोड में ओपन नहीं हो रहा है, तो उसका भी ट्रिक हम अंत में बताए हुए हैं, सो एंड तक बने रहिएगा। उसके बाद जब हम इसको डेस्कटॉप मोड में ओपन हो जाएगा तो हम इसे ऊपर बढ़ाकर स्क्रॉल कर हम देखेंगे तो यहाँ एक ऑडियो लाइब्रेरी का ऑप्शन मिलेगा। इस ऑडियो लाइब्रेरी के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहीं पे हम लोगों को बहुत सारे ऑडियो मिलता है जिसका उपयोग हम अपने वीडियो में बैकग्राउंड म्यूजिक के तौर पर करते हैं। और इसी के जस्ट बगल में देखेंगे तो हमें एक साउंड इफेक्ट का भी ऑप्शन मिलेगा। इसमें बहुत सारे साउंड इफेक्ट है, इसे सुनकर और जो भी अच्छा लगे उसे हम लोग डाउनलोड कर सकते हैं। अगर इसमें से कोई भी आपको साउंड इफेक्ट अच्छा नहीं लग रहा है तो यहाँ रो पर पेज है, यहाँ 30 है, इसको और बढ़ाकर हम 100 कर सकते हैं और इसमें से हम लोग बैकग्राउंड म्यूजिक या साउंड इफेक्ट जो भी है उसे हम देखकर सुनकर और जो भी आपको अच्छा लगा आपके चैनल के अकॉर्डिंग जो भी सूटेबल है उसको सबसे पहले सिलेक्ट कर लेंगे और उसे डाउनलोड करने के लिए इधर डाउनलोड का ऑप्शन है, इस डाउनलोड के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यह डाउनलोड होकर हमारे फाइल में चला जाएगा। अब हम बात कर ले रहे हैं कि अगर जिनका भी डेस्कटॉप मोड में ओपन नहीं हो रहा है तो वो कैसे करेंगे। उसके लिए हम क्रोम को ओपन कर लेंगे। क्रोम को ओपन करते ही हम इस पर फिर से YouTube स्टूडियो को लिखें कर सर्च करेंगे। YouTube स्टूडियो को जैसे ही हम लिख कर सर्च करेंगे तो हमारे पास एक आएगा YouTube स्टूडियो। इस पर हम लॉन्ग प्रेस करेंगे। लॉन्ग प्रेस करेंगे तो हमारे पास आएगा ओपन इन न्यू टैब इन ग्रुप। इस पर हम क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करते हैं इधर जस्ट बगल में आप देखेंगे तो एक आइकन आ जाएगा। इस पर क्लिक करने से हमारा YouTube स्टूडियो जो है डेस्कटॉप मोड में खुल जाता है। आई होप यह वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छा लगा होगा तो हम इस वीडियो को लाइक कीजिए एंड चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आगे आपको किस तरह के वीडियो देखना पसंद है सो उसे कमेंट ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।